So let us start examples on trapezoidal dam. Example number one, a concrete dam of trapezoidal section. So the section of the dam is trapezoidal. For example, this is trapezoidal section and the water retaining the vertical face. Water कौन से face पे बेटा? This is inclined face. Okay, तो generally water कौन से side में होता है? Vertical face में होता है. So dam को हम लोग एक color से represent कर देते हैं. तो ये हुआ trapezoidal dam. A concrete dam of trapezoidal section having water on vertical face. Having water on vertical face. तो vertical face पे जो है बेटा क्या है यहाँ पे complete water है. ठीक है. Vertical face is 16 meter high. So a concrete dam of trapezoidal section having water on vertical face is 16 meter high. तो water की height दी हुई है आपको कितना है? 16 meter high. और मैं water जो है वो up to top of the dam draw कर रहा हूँ. क्यों? Last sentence देखो. Water level coincide with the top of the dam. So this water level coincide with the top of the dam. It means that the value of small h and capital H both are same. The small h and capital H kadhi same ghyayche beta jeva water surface level kay asel match hot asel top of the dam. Next, again, the base of the dam is 8 meter wide and top 3 meter wide. So top is 3 meter wide. Top ko bolenge A, top width 3 meter and the base of the dam is 8 meter. So this is suppose base B, which is equal to, base B is equal to 8 meter. So the base of the dam is 8 meter wide and top 3 meter wide. Find resultant thrust on the base. What is mean by resultant thrust? Resultant thrust matlab kya? Suppose yahan pe kya act ho raha hai beta? Water pressure. Water pressure ko kya bolenge? Capital P. Correct. Water pressure ko bolenge capital P. And suppose yahan pe kahi pe to bhi center of gravity hoga. Exactly B by 2 pe hoga kya bhi? No, क्योंकि सेक्शन कौन सा है? ट्रेपेजॉइड है. तो यहाँ पे एक्ट हो रहा है सपोज बेटा आपका वेट W. सो बिकॉज ऑफ दिस हॉरिजॉन्टल फोर्स विच इज एक्टिंग एट अ डिस्टेंस ऑफ h बाय 3 फ्रॉम द ग्राउंड. एक हॉरिजॉन्टल फोर्स और एक डाउनवर्ड फोर्स. बिकॉज ऑफ दैट a resultant force is developed, that is called as a R, which cuts the base at a distance of x from the center of gravity, and the distance of center of gravity is equal to x bar from the toe, that is A. So what we have to find? We have to find the value of R. Because in problem it is clearly mentioned that find resultant thrust on the base per meter length. Resultant thrust means R. Next, point where the resultant thrust cuts the base. Point where the resultant thrust cuts the base means what? X. कहाँ पे कट हो रहा है? Base पे? X पे. और resultant find out करना है मतलब R. Intensities of maximum and minimum stresses across the base. मतलब क्या find out करना है?
सिग्मा मैक्स एंड सिग्मा मिनिमम फाइंड आउट करना है. नेक्स्ट, टेक वेट ऑफ द कॉन्क्रीट एज, वेट ऑफ द कॉन्क्रीट मीन्स गामा, एज 25 किलो न्यूटन पर. तो इस वेट को आप W नहीं बोल सकते बिकॉज यूनिट देखिए बेटा किलो न्यूटन पर. इसका मीनिंग ये हो रहा है कि ये वेट नहीं है, ये क्या है, स्पेसिफिक वेट है, वेट डेंसिटी है, यूनिट वेट है. एंड द वाटर लेवल कोइंसाइड विद द टॉप ऑफ द डैम. तो वाटर लेवल कोइंसाइड विद द टॉप ऑफ द डैम इज नथिंग बट द एच इज इक्वल टू एच एंड द हाइट ऑफ वाटर लेवल इज इक्वल टू यस वर्टिकल फेस इज 16 मीटर हाई. सो दीज आर द गिवन वैल्यूज ए बी एंड एच. बस इतना डाटा गिवन रहेगा, बाकी सारी चीजें आपको फाइंड आउट करना है. यहां तक कोई डाउट बेटा? सो दिस इज ट्रेपेजॉइडल डैम. कौन सा डैम है ये? लास्ट केस हमने देखा था रेक्टेंगुलर डैम. तो रेक्टेंगुलर डैम और ट्रेपेजॉइडल डैम में क्या क्या चीजें चेंज होगी? एक तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी चेंज होगा, दैट इज एक्स बार, करेक्ट. दूसरा एरिया चेंज होगा बेटा. पहले रेक्टेंगल था तो एरिया लिया था बी इंटू एच, अब ट्रेपेजॉइडल है तो एरिया लेना पड़ेगा बेटा आपको हाफ इंटू ए प्लस बी इंटू एच. तो एरिया चेंज होगा और क्या चेंज होगा? एक्स बार चेंज होगा. वाटर प्रेशर चेंज नहीं होगा. जैसे वाटर प्रेशर वहां पे वर्टिकल फेस पे एक्ट हो रहा था, यहाँ पे भी वाटर प्रेशर वर्टिकल फेस पे ही एक्ट हो रहा है, तो वाटर प्रेशर चेंज नहीं होगा. समझ में आया सभी को? उसके बाद में एक्स डिस्टेंस भी चेंज नहीं होगा बिकॉज हम लोग सिमिलर ट्रायंगल से एक्स डिस्टेंस को निकाला था हमने बेटा, याद आ रहा है सभी को? तो वही सारी चीजें है यहाँ पे, डब्ल्यू ये पी ये एच बाय थ्री ये एक्स, तो सारे वैल्यूज वही है, तो आपकी x की वैल्यू भी चेंज नहीं होगी. समझ में आया सभी को? दोनों भी अप्रोक्सीमेटली सेम ही है, दोनों भी अप्रोक्सीमेटली क्या है, प्रॉब्लम सेम ही है, सिर्फ आपको एरिया और x बार बदलना है, बाकी सारे फॉर्मूले रहेंगे एज इट इज. गॉट इट? चलो तो स्टार्ट करते हैं बेटा. सबसे पहले क्या निकालना है? रिजल्टेंट थ्रस्ट. तो व्हाट इज मीन बाय रिजल्टेंट? रिजल्टेंट इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ हॉरिजॉन्टल फोर्सेस स्क्वायर प्लस वर्टिकल फोर्स स्क्वायर. है बेटा फॉर्मूला ये रिजल्टेंट का? मैकेनिक्स में पढ़ाया है नहीं हमने? जितने भी फोर्सेस एक्ट हो रहे, व्हाट इज रिजल्टेंट? द कंबाइन इफेक्ट ऑफ ऑल फोर्सेस व्हिच इज शोन बाय द सिंगल फोर्स, दैट इज कॉल्ड एज ए रिजल्टेंट. तो ये पी और डब्ल्यू का रिजल्टेंट कौन है? आर. तो आर निकालना है तो आपको पी और डब्ल्यू चाहिए. तो सबसे पहले निकालना होगा हमें पी और डब्ल्यू. तो व्हाट इज मीन बाय पी? P is nothing but the which force? Pressure force. So pressure force per unit length. Because our calculation is for how many meter? 1 meter. That is called as a per unit length. So what is pressure force? अगर आपको pressure force का formula याद नहीं आ रहा है बेटा, तो मैंने आपको एक trick दी थी, याद आ रही trick सभी को? कि प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम जो है वो कैसी बनती है बेटा? एक राइट एंगल ट्रायंगल की तरह बनती है. तो राइट एंगल ट्रायंगल की तरह एक प्रेशर डिस्ट्रीब्यूशन डायग्राम बनेगी, क्योंकि टॉप पे प्रेशर कितना होता है? जीरो. और बॉटम पे प्रेशर कितना होता है? गामा डब्ल्यू इंटू एच मैक्सिमम. क्योंकि प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है? प्रेशर इज इक्वल टू रो जी एच एंड रो जी इज नथिंग बट द स्पेसिफिक वेट. तो डेंसिटी ऑफ वाटर तो स्पेसिफिक वेट ऑफ. तो यहाँ पे प्रेशर कितना होगा सबसे ज्यादा? कितना? रो डब्ल्यू गामा डब्ल्यू इंटू एच. और टॉप पे कितना होगा? जीरो. तो अगर बेटा आपको प्रेशर पता है टॉप पे बॉटम पे और आपको हाइट पता है ट्रायंगल की, तो आप एरिया ऑफ ट्रायंगल से भी क्या निकाल सकते हो? प्रेशर फोर्स. व्हाट इज एरिया ऑफ ट्रायंगल? हाफ इंटू बेस, बेस गामा डब्ल्यू इंटू एच, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. हाइट ऑफ ट्रायंगल इज एच. अगर फॉर्मूला डायरेक्ट लिखना है तो क्या लिखेंगे? गामा डब्ल्यू एच इंटू एच, गामा डब्ल्यू एच स्क्वायर वन जा गामा डब्ल्यू एच स्क्वायर अपॉन टू. ये डायरेक्ट फॉर्मूला हुआ. अगर फॉर्मूला याद नहीं आया आपको तो ये याद रखना, एरिया ऑफ ट्रायंगल.
ट्रायंगल, एरिया ऑफ ट्रायंगल होता है बेटा हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट से भी आप निकाल सकते हो। तो यहां से मिल जाएगा बेटा आपको प्रेशर फोर्स, प्रेशर फोर्स इज इक्वल टू बताइए, हाँ गामा डब्ल्यू नहीं है, क्या नहीं है, गामा डब्ल्यू नहीं, व्हाट इज गामा डब्ल्यू, स्पेसिफिक वेट, स्पेसिफिक वेट इज डिफाइंड एज डेंसिटी इनटू ग्रेविटी। सो आपको चाहिए स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर, तो डेंसिटी ऑफ वाटर इनटू ग्रेविटी, बताइए डेंसिटी ऑफ वाटर कितना होता है, 1000 इनटू ग्रेविटी 9.81, तो कितना मिलेगा वैल्यू 9810, क्या स्पेसिफिक वेट, वेट अपॉन वॉल्यूम, तो ये मिला न्यूटन पर मीटर क्यूब, और प्रॉब्लम में क्या दिया देखो बेटा किलो न्यूटन, अब न्यूटन टू किलो न्यूटन इंटू 10^-, तो 9810 इंटू 10^-3 9. तो न्यूटन कन्वर्ट हो गया किसमें। तो जब भी आपको प्रॉब्लम में स्पेसिफिक वेट दिया नहीं रहेगा वाटर का, डायरेक्ट अज्यूम कर लेना कितना 9.81 याद रहेगा, यस स्पेसिफिक वेट ऑफ वाटर इज स्टैंडर्ड, दैट इज 9.81 किलो न्यूटन पर, एक्चुअली होता है वो न्यूटन पर मीटर क्यूब, बट हमें यहाँ पे किलो न्यूटन में क्यों रखना पड़ा, क्योंकि जो हमारा डैम है इस डैम की डेंसिटी दी हुई है आपको, वेट डेंसिटी किसमें, किलो न्यूटन में। सो 9.81 किलो न्यूटन पर मीटर, नॉट मीटर क्यूब, ये क्या है प्रेशर फोर्स, फोर्स किलो न्यूटन पर यूनिट लेंथ, पर मीटर लेंथ, ये यूनिट कहां से लाया हमने, चेक करिए गामा, गामा का यूनिट, गामा का यूनिट किलो न्यूटन पर, गामा का यूनिट किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब, हाइट का यूनिट मीटर, मीटर का स्क्वायर, तो मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर किलो न्यूटन पर मीटर, समझ में आ रहे हैं, यूनिट रटना नहीं है यूनिट बनाना है आपको, पी मिल चुका है, अब क्या चाहिए बेटा डब्ल्यू, क्या चाहिए हमें डब्ल्यू, सो डब्ल्यू इज व्हाट, वेट ऑफ सॉरी ये आगे वैल्यूज रखी नहीं हमने बेटा, 9.81 इनटू एच स्क्वायर, एच बताइए 16 है, ओके बाय 2, आंसर 1.25 रुपीज किलो न्यूटन पर मीटर, ओके नेक्स्ट, वेट ऑफ डैम मैसनरी पर यूनिट लेंथ, पर मीटर लेंथ, पर यूनिट लेंथ, वेट का फॉर्मूला कैसे याद रखेंगे बेटा, स्पेसिफिक वेट से, स्पेसिफिक वेट इज डिफाइंड एज वेट अपॉन, सो व्हाट इज वेट, स्पेसिफिक वेट इनटू वॉल्यूम, व्हाट इज वॉल्यूम, एरिया इनटू लेंथ, एरिया इनटू लेंथ, तो ट्रेपेजियम है बेटा, तो ट्रेपेजियम का एरिया ज्योमेट्री पता है सभी को, ए प्लस बी बाय टू इंटू एच इंटू एल कितना लेना है 1, अब ए प्लस बी बाय टू इंटू एच ये किसका फॉर्मूला है, ट्रेपेजियम, हाफ इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड इंटू डिस्टेंस बिटवीन पैरेलल साइड, क्या है फॉर्मूला, हाफ इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड, मतलब ए प्लस बी इंटू हाफ, दैट इज ए प्लस बी बाय टू इंटू डिस्टेंस बिटवीन द पैरेलल लाइंस, डिस्टेंस बिटवीन द पैरेलल साइड एच, ये सभी को पता है ना फॉर्मूला, अरे यस और नो, ये ट्रेपेजियम का फॉर्मूला है सभी को पता होना चाहिए, बताओ बेटा डेंसिटी कितनी दी हुई है 25, ए दिया हुआ है 3, बी दिया हुआ है 8 बाय 2 एंड स्मॉल एच कैपिटल एच दोनों भी सेम ही है,
2200 2200 करेक्ट है क्या? यस. सो दिस इज द वेट ऑफ डैम पर यूनिट लेंथ. फॉर्मूली रटना नहीं है, वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ, फॉर्मूली आपको रटना नहीं है, फॉर्मूली आपको बनाना है. ठीक है, चाहे प्रेशर का हो चाहे वेट का हो. प्रेशर का फॉर्मूला कैसे बनाएंगे आप? हाफ इंटू बेस इंटू हाइट. आप वेट का फॉर्मूला कैसे बनाएंगे? गामा इंटू वॉल्यूम, वॉल्यूम एरिया इंटू. अब रेक्टेंगुलर है तो रेक्टेंगल का एरिया रखना है, और ट्रेपेजॉइडल है तो ट्रेपेजॉइडल का एरिया रखना है. समझ में आ रहा है सभी को? तो ट्रेपेजियम है तो ट्रेपेजियम का एरिया रखो, रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल का एरिया रखो. तो इस तरह से अगर आप फॉर्मूलीज बनाओगे तो आपको फॉर्मूलीज में कन्फ्यूजन भी नहीं रहेगा और आपको फॉर्मूलीज लॉन्ग टाइम याद भी रहेंगे. ठीक है, ओके. तो W भी मिल चुका है, P भी मिल चुका है. अब निकालेंगे बेटा हम लोग फर्स्ट बीट. क्या पूछा है हमें, पढ़िए. रिजल्टेंट थ्रस्ट ऑन द बेस पर मीटर लेंथ ऑफ डैम, दैट इज रिजल्टेंट ऑन द बेस. रिजल्टेंट थ्रस्ट ऑन द बेस, रिजल्टेंट ऑन द बेस, दोनों का मीनिंग क्या होता है? सेम ही होता है. राइट डाउन. नेक्स्ट नंबर वन, व्हाट वी हैव टू फाइंड? रिजल्टेंट थ्रस्ट एट द बेस पर मीटर लेंथ. पर मीटर लेंथ विच इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ पी स्क्वायर प्लस डब्ल्यू स्क्वायर. पी स्क्वायर प्लस डब्ल्यू स्क्वायर. ओके, सो आर इज इक्वल टू पी स्क्वायर प्लस डब्ल्यू स्क्वायर. तो आपके पास पी भी है, आपके पास डब्ल्यू भी है, बताइए रिजल्टेंट. 2.5 इंटू 10 टू द पावर 3, करेक्ट है क्या बेटा? होल स्क्वायर प्लस 2200 होल स्क्वायर टू पॉइंट फाइव थ्री इंटू किलो न्यूटन पर मीटर. इजी. तो नंबर ऑफ प्रॉब्लम अगर प्रैक्टिस करेंगे आप तो आपको पूरी प्रोसीजर जो है वो लर्न हो जाएंगे. ठीक है, और फॉर्मूलीज रटने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत होना नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने आपको बाय डेरिवेशन पढ़ाया है, सारी चीज़ें बाय डेरिवेशन पढ़ाया है मैंने आपको. नंबर टू, पॉइंट वेयर द रिजल्टेंट थ्रस्ट कट्स द बेस. नंबर टू, पॉइंट वेयर द रिजल्टेंट कट्स द बेस. रिजल्टेंट कट्स द बेस, दैट इज इक्वल टू एक्स. एक्स क्या होता है बेटा? पी बाय डब्ल्यू इंटू. दो ट्रायंगल सिमिलर है, उनके साइड्स प्रोपोर्शनेट होते हैं, और साइड प्रोपोर्शनेट है तो हम लोग पी बाय डब्ल्यू इज इक्वल टू एच बाय थ्री वैल्यू निकाली थी हमने एक्स की. आठवत है बेटा सर्वांना? दोन ट्रायंगल सिमिलर दाखवले होते आपण, अँगल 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 प्रॉपर्टीनी, त्यांचे साइड्स प्रपोर्शनेट दाखवले होते. साइड्स प्रपोर्शनेट दाखवून काय केलं होतं आपण? एक्सची व्हॅल्यू फाइंड आउट केली होती, 3.03. करेक्ट आहे का बेटा?
3.03. H by 3, H 16, 3.0 meter. This is the value of X. Next, number third. Intensities of maximum and minimum stresses across the base. सो मैक्सिमम एंड मिनिमम स्ट्रेस अगर आपको निकालना है तो व्हाट इज द फॉर्मूला टू फाइंड मैक्सिमम एंड मिनिमम स्ट्रेस? W by B in bracket 1 plus 6E by B. इट मीन्स आपको W पता होना चाहिए जो ऑलरेडी पता है, B B भी दिया हुआ है, E नहीं पता. क्या नहीं पता हमें? E नहीं पता. तो E क्या होता है बेटा? D माइनस b by 2, d minus b by 2. अब d नहीं पता, d कैसे निकालते बेटा हम लोग? x bar plus x. तो अगर डायग्राम में जाएंगे, so what is mean by d? x bar plus x. तो x bar plus x, तो x already हमारे पास available है बेटा, बट हमारे पास क्या अवेलेबल नहीं है? एक्स बार. तो एक्स बार कैसे फाइंड आउट करते हैं? एक्स बार मतलब क्या होता है? डिस्टेंस ऑफ सी जी फ्रॉम ए, सेंटर ऑफ ग्रेविटी. सो एक्स बार इज इक्वल टू, मैंने ट्रिक दी थी, ए प्लस बी होल स्क्वायर. ए प्लस बी होल स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस ट्वाइस ए बी प्लस, बट टू लिखना नहीं, डिवाइडेड बाय थ्राइस ए प्लस बी. तो ए बी मतलब बेटा टॉप एंड बॉटम विड्थ. ए बी मतलब टॉप एंड बॉटम विड्थ. तो टॉप एंड बॉटम विड्थ, टॉप विड्थ कितना है? 3. और बॉटम विड्थ कितना है? 8. 8 है ना? चलो फाइंड आउट कीजिए बेटा, एक्स बार फाइंड आउट कीजिए और बताइए आंसर. 2.93 करेक्ट है ना? meter. Now D, क्या फाइंड आउट करेंगे? D. What is D? Distance of a point where the resultant cuts from A. कुठून कुठपर्यंत डिस्टन्स आहे तो? Distance from point where the resultant cuts the base and A. A पासून तर resultant जिथे कट करतो तो डिस्टन्स म्हणजे आपला होईल D. Write down distance between A and point where resultant cuts the base. Okay. So what is D? X bar plus X, 2.93 plus 3.03, which is equal to 5.96 meter. Correct?
अभी जरूरत है आपको ई की, तो ई इज द इसेंट्रिसिटी, देखो बेटा मैंने आपको बोला था कि ट्रेपेजॉइडल में और रेक्टेंगुलर में क्या डिफरेंस है, ई की वैल्यू एक्स होती है, ई की वैल्यू एक्स होती है कहाँ पे, रेक्टेंगल में, यहाँ पे देखो बेटा ई की वैल्यू एक्स नहीं होंगी, डी माइनस बी बाय टू होंगी, तो डी कितना है बेटा आपका 5.96 माइनस बी बाय टू, वहाँ पे एक्स बार बी बाय टू था, यहाँ पे एक्स बार बी बाय टू है क्या, नहीं, बी है बेटा आपका 8/2, बेस आंसर इज 1.96। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो कि आपकी x की वैल्यू और e की वैल्यू सेम नहीं है, ये है थर्ड डिफरेंस। पहला डिफरेंस एरिया सेम नहीं है, दूसरा डिफरेंस x बार सेम नहीं है, तीसरा डिफरेंस e जो है वो x नहीं होता है इन केस ऑफ ट्रेपेजॉइडल सेक्शन। डन, या तो कोई दिक्कत? नाउ अभी हम लोग फाइंड आउट करेंगे व्हाट नंबर थर्ड बीट, मैक्सिमम एंड मिनिमम इंटेंसिटीज ऑफ स्ट्रेसेस एट बेस। W by B, W is double two double zero by 8 and 1 plus 6 into 1.96 by 8. टेंजाइल और कंप्रेसिव, पॉजिटिव साइन इंडिकेट दैट इट इज ए विच स्ट्रेस, मैक्सिमम इज द कंप्रेसिव स्ट्रेस एंड मिनिमम इज द, चेक कीजिए, सिर्फ एडिट कीजिए बेटा, आप प्लस निकाल के माइनस इंसर्ट कीजिए ओनली, इसेंट्रिसिटी रिपीट करना है, यस, ई माइनस बी बाई टू रेक्टेंगुलर के लिए, यस yes. तो मैंने आपको रेक्टेंगल में बोला था कि ई होता है बेटा डी माइनस एक्स बार, तो रेक्टेंगल के लिए क्या था एक्स बार, बी बाई टू, रेक्टेंगल के लिए क्या था एक्स बार, बी बाई टू, यहाँ पे एक्स बार अलग है तो यहाँ पे ये फॉर्मूला नहीं लगेगा, एक्स बार नहीं लगेगा, क्या करना है आपको, डी में से हाफ ऑफ बेस माइनस करना है, यहाँ पे सेंट्रोइड नहीं है वो, यहाँ पे एक्स बार है क्या वो, नहीं, क्योंकि सेक्शन कौन सा है हमारा, ट्रेपेजॉइडल, तो जो इसेंट्रिसिटी होती है, तो इसेंट्रिसिटी कैसे निकाली जाती है, ये जो बी है आपका, बी का हाफ कितना होगा, बी का हाफ कितना होगा, अब इस डी में से बी बाय टू निकाल दोगे आप तो आपको मिलेंगी इसेंट्रिसिटी। अब यहां पे इसेंट्रिसिटी मतलब ये मत अज्यूम करना, यहां से सेंटर ऑफ ग्रेविटी से डिस्टेंस ये मत अज्यूम करना इसेंट्रिसिटी, अगर वो अज्यूम करेंगे आप लोग तो एक्स और ये दोनों भी सेम ही हो जाएंगे, अरे यस और नो, अगर आप ये अज्यूम कर रहे हो इसेंट्रिसिटी तो एक्स और ये दोनों क्या हो जाएंगे, सेम ही हो जाएंगे, और सेम ही होते कहां पे, रेक्टेंगल में, एक्स और ई क्या होते हैं, दोनों भी सेम ही होते हैं कहाँ पे, रेक्टेंगल में, बट यहाँ पे आपको ये फॉर्मूला नहीं लिखना है, देखो ध्यान दीजिए सभी लोग, यहाँ पे आपको ई का फॉर्मूला क्या नहीं लिखना है, डी माइनस एक्स बार नहीं लिखना है, क्योंकि एक्स बार इज ए डिफरेंट, एक्स बार कैसे निकालते हैं यहाँ पे, बी बाई टू से निकालते हैं क्या, नहीं, ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर थ्राइस ए बी, तो एक्चुअली E का फॉर्मूला क्या है, व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर E, D माइनस बी बाय टू, वहां पे भी और यहां पे भी,
लेकिन वहां पे हम लोग डी माइनस एक्स बार बोल सकते हैं वहां पे, क्योंकि एक्स बार मतलब वहां पे बी बाई टू होता है, और बी बाई टू बोलेंगे या एक्स बार बोलेंगे दोनों का मीनिंग क्या होगा। यहाँ पे आप डी माइनस एक्स बार नहीं बोल सकते हो, क्योंकि एक्स बार का मीनिंग यहाँ पे बी बाई टू नहीं होता है। तो फॉर्मूला क्या है ई का, फॉर्मूला क्या है ई का, डी माइनस बी बाई टू डी माइनस एक्स बार नहीं। ठीक है, आइडिया क्लियर? ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट। सो दिस नेगेटिव साइन इंडिकेट दैट, नेगेटिव साइन इंडिकेट दैट इट इज ए टेंसाइल स्ट्रेस। व्हिच स्ट्रेस? टेंसाइल स्ट्रेस। तो ये आपको कंपैरिजन करके याद रखना होगा रेक्टेंगुलर डैम में और ट्रेपेजॉइडल डैम में, कि रेक्टेंगुलर डैम में क्या क्या चेंज होते हैं, ट्रेपेजॉइडल डैम में क्या चेंज होते हैं, ये आपको बाय कंपैरिजन याद रखना होगा। समझ में आया क्या सभी को? ये आपको बाय कंपैरिजन याद रखना चाहिए कि सबसे पहला कंपैरिजन कि प्रेशर में तो कोई चेंज नहीं होता है, प्रेशर में कोई चेंज होता है क्या? नो, चेंज होता है कहाँ पे? वेट में, एरिया में चेंज होता है। वहाँ पे एरिया क्या लिया था बेटा हमने? स्मॉल बी इंटू कैपिटल एच। यहाँ पे एरिया क्या लिया? ए प्लस बी बाई टू इंटू कैपिटल एच। क्या? क्योंकि वहाँ पे एक ही वीड थी इसलिए बी लिया था। यहाँ पे कितने वीड थे? दो। तो इन दोनों का मीन लेना है, ए प्लस बी बाई टू। तो ये हो गया बेटा वेट ऑफ डैम पर यूनिट लेंथ। उसके बाद में x चेंज होगा क्या? नहीं, x भी सेम ही रहेगा। क्या चेंज होगा? x बार चेंज होगा। वहां पे b बाई टू, यहाँ पे ए स्क्वायर प्लस ए बी प्लस बी स्क्वायर अपॉन थ्राइस ए प्लस बी। उसके बाद में क्या चेंज होगा बेटा? d चेंज होगा क्या? d चेंज नहीं होगा। क्या चेंज होगा? e, e इज d माइनस, मैंने रेक्टेंगुलर में ही बोला था कि e इक्वल टू x आता है रेक्टेंगल में, बट ट्रेपेजॉइडल में e इक्वल टू x नहीं आएगा। और बाद में बेटा मैक्सिमम मिनिमम चेंज होगा, होगा क्या फॉर्मूला? वही रहेगा। तो होप सभी को प्रॉब्लम जो है वो क्लियर हो चुका है। कुछ डाउट है तो मेरे साथ डिस्कस कर सकते हैं बेटा अभी आप। जैसे कि एक डाउट था ये वाला, ये तो क्लियर कर दिया मैंने। और कोई डाउट है इस तरह? यस और नो? नो, कोई डाउट नहीं है? ठीक है, होमवर्क दे दूं फिर एक प्रॉब्लम? कितना है आंसर अपना? एग्जाम्पल नंबर सेकेंड ऑन ट्रेपेजॉइडल डैम। ठीक है बेटा, तो ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट मैंने आपको डिटेल पढ़ाया है, पहले फॉर्मूली डिराइव करके दिए, देन हमने एग्जांपल स्टार्ट किया। ओके, तो ये प्रॉब्लम कर लो आप लोग सॉल्व। यहाँ पे हम लोग ट्रेपेजॉइडल डैम को स्टॉप करते हैं और कल स्टार्ट करेंगे हम लोग प्रेशर ड्यू टू अर्थक्वेक। वाटर प्रेशर हो गया,
एयर प्रेशर हो गया चिमनी पे, वाटर प्रेशर हो गया डैम पे, अब देखेंगे हम लोग अर्थक्विक। ओके,